दोस्तों बहुत ही ज्यादा ठंड के कारण इस चिड़िया के दोनों पैर इस लोहे की रोड पर बुरी तरह चिपक गए थे और ये पिछले 1 घंटे से अपने पैरों को यहाँ से छुड़ाने की कोशिश कर रही थी। इतने में यहाँ पर ये भला आदमी आ जाता है और जब ये इस चिड़िया को ऐसे फड़फड़ाते हुए देखता है तो ये उसे पकड़ लेता है, क्योंकि इसे शुरुआत में तो कुछ भी पता नहीं चल रहा था कि आखिर ये चिड़िया ऐसा क्यों कर रही थी। फिर जब वो अपने हाथों को इसके पैरों पर टच करता है तो उसे पता चलता है कि ठंड की वजह से इस चिड़िया के दोनों पैर यहाँ पर चिपक गए हैं। फिर ये आदमी उस चिड़िया के दोनों पैरों को अपने हाथों से ढक देता है, जिसके कारण थोड़ी ही देर में उस लोहे की रोड का टेम्परेचर एकदम नॉर्मल हो जाता है और चिड़िया के दोनों पैर उस लोहे की रोड से छूट जाते हैं और फिर वो चिड़िया आजाद हो जाती है। तो दोस्तों देखते हैं इस आदमी के नेक काम के लिए कितने लोग इस वीडियो को लाइक करते हैं।